रिसर्च के मुताबिक कड़ाके निकालना है या नकल क्रैकिंग तब होती है जब आप किसी जॉइंट को ओवर एक्सटेंड करते हैं और इसमें बने हुए हवा के बबल्स पॉप करते हैं। इटसेल्फ इसका कोई नुकसान नहीं है अगर कभी कभार किया जाए तो, बट दिन में बार बार इस अमल को करने से आपको ये मसाइल दरपेश हो सकते हैं। आपके जॉइंट्स में इंस्टेबिलिटी आ सकती है, उनमें सोजिश या इन्फ्लेमेशन हो सकती है, आपके लिगामेंट्स टियर होकर वीक हो सकते हैं, जिससे ओवरऑल आपकी ग्रिप और मूवमेंट अफेक्ट हो सकती है। देखें, शायद इसमें मज़ा तो बहुत आता हो, मगर याद रखिएगा इलाज एहतियात से बेहतर है। और हाँ, अगर किसी दोस्त को ये आदत है तो इसी वक्त इस वीडियो को शेयर कर दें।